Raining, raining, raining. रेनिंग कतर में हो रहा है यार। तो friends, please subscribe my YouTube channel. If you want Qatar blogs, you need to watch. Please subscribe my YouTube channel. Okay, you people watching for the my blog, Modim Khan, Modim Khan blogs. See, that is the labor city Baruwa and Bara, labor accommodation. That one Qatar. कतर की वीडियो है जी। कतर में जैसे लेबर सिटी है ना, तो वहाँ से आप लोग को देखना पसंद है ब्लॉग कतर की, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। देखिए पानी कैसे बारिश हो रहा है कतर में। बहुत जोर से बादल करते हैं। पहले ऐसा नहीं करता था कतर में यार, सच्ची। अभी बारिश काफ़ी होने लगा है, पहले ऐसा नहीं था। ये हमारे कॉरिडोर से वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। फिर आया मैं जा रहा हूँ यार, वीडियो के चक्कर में मोबाइल खत्म हो जाएगा। Allah. See how you raining, raining, running. You got that raining. Raining, raining, raining. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज मोदीन खान। तो आज फिर कतर में पानी बरस रहा है जी, ठीक है। फाइनली टुडे अगेन रेनिंग। मैं भी तो जा रहा था। अल्लाह, ये बिजली कड़क रहा है ना, इतना कैसे कड़कता है मुझे डर लगता है, बहुत जोर से भी कड़काता है। तो फाइनली रनिंग स्टार्ट हो चुका है। मैं बैंक में जाने के लिए नीचे उतरा तो देखा बारिश हो रहा है, ठीक है। तो घर पे पैसा डाला था। अल्लाह, मुझे बिजली से बहुत डर लगता है, बिजली से बहुत डर लगता है, सच्ची मुच्ची। ये कैसा, मुझे काफ़ी डर लगता है बिजली से। अल्लाह, फाइनली रनिंग टुडे स्टार्ट अगेन। अरे ना, लास्ट वीक में भी जुमेरात का ही रनिंग हुआ था, अभी भी यही हो रहा है। अल्लाह की रहमत बरस रहा है कतर में। बारिश, बारिश खतरनाक होता है यहाँ, होता है। तो देखो कैसे आज बारिश है। बारिश हो कोई मसला नहीं, ये जो बिजली कड़कता है ना, वो बहुत डर लगता है, सच्ची मुच्ची। बारिश हो कोई मसला नहीं, लेकिन वो है ना, बिजली कड़कते हैं तो मुझे काफ़ी डर लगता है। ताक मारता है सीधा। फिर नॉट राइफल से जैसा फायरिंग करते हैं ना, वैसा फायरिंग होता है। देखिए बारिश, काफ़ी बारिश है, बारिश के रोज की वजह से फाइनली रनिंग स्टार्ट हो गया कतर में।
नहीं जा रहा था मैं। अभी क्या करें, यहाँ पे रुकना पड़ा। मुझे पसंद है नहाने में, बारिश में नहाने में मजा ही कुछ और है। Raining, this is Baruwa level city raining. जाओ नहाओ जाओ। बारिश हो रहा है, बारिश हो बैंक में जाए चलिए। लौका लोग एक किलो उतार कर मारी ले जरा। अरे भाई ने जरा बम हो गया। बैठे है ना, पकड़ का वाला पानी में जाइए। मोटर गई है ना, कोई बात नहीं। लोग बड़े दम लगे अच्छा वहाँ ला बिजली कर रहे हैं बड़े डर लगता है। नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। टैक्सी वही पर ना मेरे फ्रेंड मेरे फ्रेंड के यहाँ पर क्या बात देखो बस ऐसा बारिश, मोबाइल भी भीग रहा है, फिर भी आप लोग के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। मोबाइल भी भीग रहा है फिर भी वीडियो बना रहा हूँ। अल्लाह रहम करे। वहाँ पे डॉग बैठा हुआ है पानी में, डॉग भी नहा रहा है, कुत्ता भी नहा रहा है पानी में। भीग गया, भीग गया। Raining today, Baruwa level 6.